Hello future doctors, welcome to Dipenism. I am Dr. Dipen Shah and आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले अबाउट कार्डियक साइकिल. नाउ कार्डियक साइकिल आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन वन ऑफ माय वीडियोस जहाँ पे कौन से 3 मेजर इवेंट्स होंगे, उनका क्या टाइम ड्यूरेशन होगा. बट आज के वीडियो में काफ़ी डिटेल डिस्कशन हम लोग करने वाले जहाँ पे इंडिविजुअल इवेंट्स अकरिंग इन द कार्डियक साइकिल को मैं ब्रेक करके उसमें क्या क्या ट्रांजिशंस आएंगे वो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं. नाउ कार्डियक साइकिल समझने से पहले फटाफट हम लोग हार्ट का एक रिप्रेजेंटेशन समझ लेते हैं कि हार्ट में इस साइड में लेफ्ट साइड में हम लोग लेबल करते हैं राइट, ये हो जाएगा राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल एंड राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल के बीच में देयर इज प्रेजेंस ऑफ दिस 3 लीफलेट्स लाइक वाल्व्स जिसको हम लोग बोलते हैं दी ट्राइकस्पिड वाल्व्स एंड लेफ्ट साइड पे देयर इज प्रेजेंस ऑफ द बाइकस्पिड वाल्व्स. तो टीवी एंड बीवी जो यहाँ पे हम लोग ने लेबल किया टीवी एंड बीवी, तो ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड व्हिच इज आल्सो नोन एज द माइट्रल वाल्व. एंड एट द बेस ऑफ द वेंट्रिकल्स जहां से आर्टरीज अराइज होंगे, राइट वेंट्रिकल से अराइज होता है दी पल्मोनरी आर्टरी एंड लेफ्ट वेंट्रिकल से जो अराइज होगा दैट इज द एओर्टा. जस्ट फॉर सिंप्लीफिकेशन मैं नीचे की तरफ आर्टरीज दिखा रहा हूं. आई नो दैट इज नॉट द करेक्ट रिप्रेजेंटेशन बट हम लोग कुछ और डिस्कस कर रहे हैं, इसके लिए वो पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा ऐसा हम लोग नहीं रिप्रेजेंट कर रहे. एंड एट द बेस ऑफ दिस पल्मोनरी आर्टरी एंड एट द बेस ऑफ द एओर्टा देयर इज प्रेजेंस ऑफ 3 सेमिलुनर वाल्व्स. तो यहां पे ऐसे 3 सेमिलुनर वाल्व्स का प्रेजेंस होगा. तो दिस आर दी हाफ मून शेप वाल्व्स, 3 पल्मोनरी सेमिलुनर वाल्व्स एंड 3 एओर्टिक सेमिलुनर वाल्व्स. ठीक है, तो ये ओरिएंटेशन को हम लोग यूज करेंगे इन आवर डिस्कशन. नाउ कार्डियक साइकिल में फर्स्ट इवेंट जो हम लोग मेंशन कर रहे हैं दैट फर्स्ट इवेंट इज द वेंट्रिकुलर सिस्टोल. वेंट्रिकुलर सिस्टोल, सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन. So first we are discussing ventricular systole. Now जब भी ventricular systole होगा उसमें 2 सब फेजेस ऑब्जर्व करने मिलते हैं और इस ventricular systole में फर्स्ट सब फेज जो है दैट इज नोन एज दी आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, क्योंकि सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन. सो फर्स्ट इवेंट जो हो रहा है दैट इज दी आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन. अभी हर जो भी फेज हम लोग डिस्कस करेंगे सब में 3 पॉइंट्स आपको अच्छे से नोट डाउन कर रहे हैं. मैं सभी के अंदर 3 स्पेसिफिक पॉइंट्स डिस्क्राइब करूंगा. तो पहले आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के अंदर कौन से 3 सब पॉइंट्स आ रहे वो डिस्कस कर लेते हैं. नाउ आइसोमेट्रिक मतलब यूनिफॉर्मली और कॉन्ट्रैक्शन शुरू होगा मतलब यहां पे वेंट्रिकल्स का वॉल जो होगा, राइट वेंट्रिकल्स का जो वॉल होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल के जो वॉल्स होंगे दे आर गोइंग टू शो कॉन्ट्रैक्शन. सो फर्स्ट इवेंट जो होगा दैट इज द वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन. तो वेंट्रिकल्स के जो वॉल होंगे उनका कॉन्ट्रैक्शन चालू हो जाता है. और वो कॉन्ट्रैक्शन क्यों होता है हम लोग को पता है, बिकॉज जो इंपल्स है वो एवी नोड से बंडल ऑफ हिस से परकिंजे फाइबर्स तक जाता है एंड दैट इज व्हाट इज स्टिमुलेटिंग द वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन. नाउ सिंस वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगा इट मेक्स सेंस के वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जो ब्लड राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल्स में होगा दैट विल बी अंडर वेरी हाई प्रेशर, क्योंकि ये वॉल्स कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं. नाउ बिकॉज ऑफ द कॉन्ट्रैक्शन क्या हो रहा है कि यहां पे एरिया कम होते जाएगा एंड फिजिक्स में तो पढ़ा ही है प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स अपॉन एरिया. एरिया कम हो जाएगा तो प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा. सो व्हाट इज हैपनिंग इज द सेकेंड इवेंट दैट द प्रेशर इनसाइड वेंट्रिकल्स is going to increase. So pressure inside ventricles increases और since pressure increase हो रहा है यहाँ पे blood is going to experience lot of force. Now जब भी ये blood force experience करेगा in the ventricles या तो blood return जा सकता है into the atria या तो ब्लड आगे जा सकता है इनटू द आर्टरीज. नाउ एज वी आर अवेयर ब्लड का बैक फ्लो तो होना ही नहीं चाहिए, अदरवाइज देयर बी मिक्सिंग ऑफ ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड. तो इस मोमेंट पे क्या होने वाला है, इस मोमेंट पे जैसे ही यहां पे प्रेशर बढ़ जाएगा ये ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व्स बोथ आर गोइंग टू क्लोज और ये क्लोजर की वजह से प्रोड्यूस होता है द फर्स्ट हार्ट साउंड. सो व्हाट वी आर डिस्क्राइबिंग इज जैसे ही प्रेशर यहां पे बढ़ जाएगा व्हाट इज गोइंग टू हैपन इज द एवी वाल्व्स. एवी वाल्व्स मतलब एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स, इसका मतलब ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व्स दे क्लोज. और उनको क्लोजर में हेल्प कौन करेगा, जो वाल्व से अटैच्ड है कॉर्डे टेंडिने दे आर गोइंग टू बिकम टेंस्ड और वो वाल्व्स को एट्रिया की तरफ ओपन ही नहीं होने देंगे और अंडर अ टेंशन वो वाल्व्स आर गोइंग टू क्लोज. और जैसे ही एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स क्लोज
प्रोड्यूस होता है द फर्स्ट हार्ट साउंड, जिसको हम लोग बोल लेते हैं एज द लब हार्ट साउंड, उसको हम लोग बोल लेते हैं एज द लब हार्ट साउंड। मैं जानबूझ के लब को धीरे से और लंबा बोल रहा हूं, क्योंकि जो फर्स्ट हार्ट साउंड है, this first heart sound, the lub heart sound, it is of a longer duration and it is a dull sound. So longer duration and dull sound is the first heart sound, that is the lub sound. अभी तुम लोग को एंट्रेंस में पूछा जाएगा कि lub sound प्रोड्यूस क्यों होता है? It is because of the closure of the atrioventricular valves. ये लब हार्ट साउंड प्रोड्यूस कब होता है? ड्यूरिंग दी आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, या फिर ऑप्शन में रहेगा ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और वेंट्रिकुलर सिस्टोल के शुरुआत में ये हो गया है, मतलब एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल लब हार्ट साउंड प्रोड्यूस हुआ है। नाउ आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होने के बाद नेक्स्ट इवेंट जो होगा, ब्लड यहां पे तो रहेगा नहीं, मतलब ब्लड हैज टू बी फोर्सिबली बीइंग पुश्ड इनटू द आर्टरीज। तो सेकेंड जो होगा दैट इज द इवेंट ऑफ पीरियड ऑफ इजेक्शन, पीरियड ऑफ इजेक्शन, जहां पे ब्लड जो है इट इज गोइंग टू बी फोर्स्ड आउट, इट इज टू बी इजेक्टेड। यहां पे भी 3 पॉइंट्स आएंगे। तो पीरियड ऑफ इजेक्शन में हम लोग डिस्क्राइब क्या कर रहे हैं कि सिंस प्रेशर जो है, द प्रेशर इज हाई इन वेंट्रिकल्स, प्रेशर इज हाई इन वेंट्रिकल्स, और इस हाई प्रेशर की वजह से जो रिजल्ट निकल के आ रहा है, the result that is coming out, that is ये valves जो close रहेंगे they open up, so there is opening of semilunar valves, and ये semilunar valves पल्मनरी के भी ओपन होंगे एंड एओर्टा के भी ओपन होंगे। तो बोथ पल्मनरी एंड एओर्टिक सेमिलुनर वाल्व्स दे ओपन अप, और जैसे ही ओपन अप हो जाएगा ब्लड इज गोइंग टू मूव फ्रॉम वेंट्रिकल्स इनटू दी आर्टरीज या इनटू द आर्चेस, मतलब पल्मनरी आर्च एंड एओर्टिक आर्च में ब्लड का मूवमेंट शुरू हो जाएगा। सो व्हाट हैज हैपेंड इज वेंट्रिकुलर सिस्टोल में आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हो गया है एंड पीरियड ऑफ इजेक्शन कंप्लीट हो गया है। नाउ मूविंग टू द सेकेंड स्टेज। सो नाउ मूविंग टू द सेकेंड स्टेज, जो सेकेंड इवेंट होने वाला है दैट इज वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ऑब्वियसली सिस्टोल के बाद डायस्टोल ही आएगा। डायस्टोल का मतलब होता है रिलैक्सेशन। तो इसमें जो फर्स्ट इवेंट होने वाला है वेंट्रिकुलर डायस्टोल में, दैट फर्स्ट इवेंट इज गोइंग टू बी आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन, क्योंकि डायस्टोल का मतलब ही होता है रिलैक्सेशन। जब भी सिस्टोल चल रहा था तो तभी हुआ था आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, अभी यहां पे हो रहा है आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन। आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन के बाद जो नेक्स्ट इवेंट होगा दैट इज रैपिड इनफ्लो, रैपिड इनफ्लो। और इसके साथ तीसरा भी एक इवेंट होगा जिसको हम लोग बोल लेते हैं एज डायस्टेसिस। तो हम लोग इन वेंट्रिकुलर डायस्टोल, आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन, रैपिड इनफ्लो एंड डायस्टेसिस को डिस्कस करने वाले। नाउ सभी में 3-3 पॉइंट्स अगेन आएंगे। वी आर गोइंग टू डिस्कस 3-3 पॉइंट्स ईच। Now, when we discuss about the first part, that is the isometric relaxation, अभी ventricular walls relax होना start हो जाएंगे। The ventricular walls are going to relax now. So first change जो होगा that is ventricular walls का relaxation. Now ventricular relaxation जो होता है वो हम लोग को पता है वो एक repolarization का स्टेज है जहां पे ventricles का वॉल रिलैक्स होगा। Since अभी ventricles का वॉल रिलैक्स हो रहा है, प्रेशर क्या हो जाएगा? जो प्रेशर होगा inside ventricles, that pressure inside ventricles is going to decrease. ओके, जब भी कॉन्ट्रैक्शन था तभी इंक्रीज हुआ था और अभी डिक्रीज हो रहा है। अभी तुम लोग को पूछा जाएगा कि प्रेशर डिक्रीज होने का रीजन क्या है, तो 2 रीजन है। एक तो रीजन है प्रेशर इनसाइड द वेंट्रिकल्स डिक्रीज होने के लिए, एक रीजन जो है दैट इज एरिया इंक्रीजेस। जो वेंट्रिकुलर का एरिया है सिंस इट इज एक्सपांडिंग द एरिया इंक्रीजेस, और एरिया इंक्रीज हो रहा है तो प्रेशर डिक्रीज होगा। और दूसरा रीजन है प्रेशर डिक्रीज होने के लिए इजेक्शन ऑफ ब्लड। ब्लड सिंस इजेक्ट पूरी तरह से यहां से वेंट्रिकल से निकल गया है, काफी ब्लड का वॉल्यूम वेंट्रिकल्स में स्टिल प्रेजेंट रहेगा बट सम मेजर क्वांटिटी हैज बीन इजेक्टेड आउट, इसके लिए भी प्रेशर डिक्रीज हुआ। तो प्रेशर डिक्रीज होने का 2 रीजन है। वंस द प्रेशर इनसाइड द वेंट्रिकल्स डिक्रीज, that means जो
अभी ब्लड है दैट हैज एंटर्ड इनटू द पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा, और पल्मोनरी आर्टरी एंड एओर्टा में प्रेशर इज वेरी हाई नाउ, क्योंकि ब्लड अभी यहां पे प्रेजेंट है। तो यहां पे सिंस देयर इज हाई प्रेशर ऑफ ब्लड एज कंपेयर टू द डिक्रीज्ड प्रेशर इनसाइड द वेंट्रिकल्स, नाउ इस हाई प्रेशर से ब्लड वापस से रिटर्न जा सकता है, लेकिन वो ब्लड रिटर्न ना जाए, इसीलिए आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन के टाइम पे पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा से ब्लड रिटर्न ना जाए, इसके लिए ये दोनों वाल्व्स आर गोइंग टू क्लोज, और जैसे ये दोनों वाल्व्स क्लोज हो जाएंगे ये प्रोड्यूस करेंगे सेकंड हार्ट साउंड, और वो सेकंड हार्ट साउंड को हम लोग बोल लेते हैं एज डप। तो पहला था लब और दूसरा आया डप, सो दैट इज बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ द सेमिलुनर वाल्व। सो जैसे ही प्रेशर डिक्रीज हो गया है, व्हाट हैज रिजल्टेड इज देयर इज क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वाल्व्स, एंड जैसे ही सेमिलुनर वाल्व्स क्लोज हो जाते हैं प्रोड्यूस हो रहा है द सेकेंड हार्ट साउंड, जिसको हम लोग ने बोल दिया है एज द डप हार्ट साउंड। तो सिर्फ बॉलीवुड मूवीज में हम लोग बोलते हैं धक धक करने लगा, बायोलॉजी में मेडिकल साइंस में हम लोग बोलते हैं लब डप करने लगा। तो डप जो है, दिस डप इज अ हार्ट साउंड विच इज ऑफ हाई पिच, लाउड हाई पिच, and it is of a short duration, तो immediately ये short duration का पार्ट कंप्लीट हो जाएगा, तो बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ द सेमिलुनर वाल्व्स। तो पूछा जाएगा कि सेकेंड हार्ट साउंड, दिस इज द सेकेंड हार्ट साउंड, ये प्रोड्यूस क्यों हुआ है? इट इज बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ द सेमिलुनर वाल्व्स। फर्स्ट वाज बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स, यहाँ पे बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ द सेमिलुनर वाल्व्स। पूछा जाएगा कि कौन से स्टेज में होता है, ड्यूरिंग आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन या फिर एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल द सेकंड हार्ट साउंड इज ऑब्जर्व्ड। देन नेक्स्ट स्टेज, सिंस अभी प्रेशर इनसाइड द वेंट्रिकल्स इज लेस, तो व्हाट इज सीन इज देयर इज डिक्रीज्ड प्रेशर इन वेंट्रिकल्स। नाउ प्रेशर डिक्रीज्ड है, बट उस टाइम पे जब भी वेंट्रिकल्स रिलैक्स करे तभी एट्रिया क्या करते रहेंगे? एट्रिया आर अंडर कॉन्ट्रैक्शन। तो जब भी वेंट्रिकल का डायस्टोल चल रहा है, कुछ टाइम ड्यूरेशन के लिए एट्रिया सिस्टोल में रहेगा, मतलब एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन चालू है। एंड एट्रियल सिस्टोल क्यों होता है? बिकॉज ऑफ द एसए नोड। डेफिनेटली 0.1 सेकेंड के लिए होगा, लेकिन जैसे ही एट्रिया में कॉन्ट्रैक्शन चालू होगा, बिकॉज ऑफ द एट्रियल सिस्टोल, व्हाट इज हैपनिंग इज देयर इज हाई प्रेशर in the atria. Since there is very high pressure in the atria, now this valves, that is the tricuspid and bicuspid valves, atrioventricular valves are going to open, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा कि आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के टाइम पे ये वाल्व्स क्लोज हो गए थे। नाउ दे आर गोइंग टू ओपन सिंस द प्रेशर इज वेरी हाई और वेंट्रिकल्स में प्रेशर कम है। सिंस ये वाल्व्स ओपन हो जाएंगे, दैट मीन्स ब्लड जो है that is going to pass from atria into the ventricles, और जैसे ही ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकल्स में आना शुरू होता है, वो प्रोड्यूस करता है जुप द थर्ड हार्ट साउंड। तो रैपिड इनफ्लो की वजह से वो जुप मूवमेंट जो होगा, जब भी ब्लड वेंट्रिकल्स में फिल होना स्टार्ट होगा इनटू द वेंट्रिकुलर वॉल्स, वो प्रोड्यूस करता है द थर्ड हार्ट साउंड। तो तुम लोग को पूछा जाएगा थर्ड हार्ट साउंड होने का रीजन क्या है? द थर्ड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड बिकॉज ऑफ द रैपिड इनफ्लो ऑफ द ब्लड। ठीक है, नाउ वंस एट्रिया से ब्लड जो वेंट्रिकल्स में जाने लगे, एट्रिया का सिस्टोल हो रहा है, ये जैसे जैसे ब्लड आते जाएगा, एक स्टेज ऐसा आएगा जहां पे एट्रिया जो ब्लड रिसीव कर रहा है फ्रॉम द सुपीरियर वेना कावा, इंफीरियर वेना कावा एंड द पल्मोनरी वेन्स, द प्रेशर विथ विच इट इज रिसीविंग द ब्लड, एट द सेम प्रेशर इट इज ऑल्सो पासिंग इट टू द वेंट्रिकल्स। तो प्रेशर एट्रिया में एंड प्रेशर वेंट्रिकल्स में इक्वलाइज हो जाएगा, बिकॉज आफ्टर रैपिड इनफ्लो अभी यूनिफॉर्म प्रेशर हो जाएगा, एंड दैट इवेंट इज नोन एज डायास्टेसिस। डाया का मतलब कंप्लीट, स्टैसिस मतलब सेम या कांस्टेंट। तो अभी देयर इज सेम प्रेशर इन ऑल 4 चेंबर्स, मतलब सभी चेंबर्स में प्रेशर सेम हो जाएगा, इक्वलाइज हो रहा है, मतलब जितना प्रेशर एट्रिया में है उतना ही प्रेशर वेंट्रिकल्स में आ जाएगा। सो दैट इज बिकॉज ऑफ द डायस्टेसिस। नाउ सिंस सेम प्रेशर इज नाउ अचीव्ड, व्हाट इज द स्टेटस ऑफ द atrioventricular valves at this point and what is the status of the seminal valves? So that is the next 2 points. Now since blood आते जा रहा है but same pressure अभी हो गया है, अभी भी ये दोनों valves are going to remain open. So atrioventricular valves are open during the diastasis. लेकिन जैसे ही blood आया immediately ये जाना शुरू नहीं कर सकता,
उसके लिए यहाँ पे प्रेशर बिल्डअप करना पड़ेगा जो भी नेक्स्ट कार्डियक साइकिल के इवेंट में होगा ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर सिस्टोल। तो उस टाइम पे सेमिनर वाल्व्स आर स्टिल क्लोज, सो सेमिनर वाल्व्स आर क्लोज, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे क्लोजर मेंशन किया सेमिनर वाल्व्स को, तो दे आर नॉट ओपन, दे आर क्लोज्ड ओनली। सो ये कंप्लीट हुआ द सेकेंड स्टेज ऑफ द कार्डियक साइकिल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। नाउ after ventricular systole and ventricular diastole, the third event that we are discussing is atrial systole. The next event that is happening is atrial systole, मतलब एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन शुरू होगा। तो इसमें भी 3 इवेंट्स होने वाले, इसमें अभी कोई सब फेजेस नहीं है, बहुत ही सिंपल सा इवेंट है। तो एट्रियल सिस्टोल में क्या होगा, द एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन इज टेकिंग प्लेस। तो यहाँ पे हम लोग प्रिसाइजली सिर्फ एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन पे ही फोकस कर रहे हैं। ड्यूरिंग रैपिड इनफ्लो भी, जैसे वाल्व्स ओपन हुए थे एट्रिया का सिस्टोल की वजह से वो ब्लड आ रहा था, बट यहाँ पे अभी प्रिसाइजली जब भी एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होगा, द प्रेशर इज सो हाई कि उस प्रेशर की वजह से जितना भी ब्लड था वो वेंट्रिकल्स में फिल इन हो जाएगा, एंड द प्रेशर इन एट्रिया बिकम्स जीरो। द प्रेशर इन एट्रिया बिकम जीरो, सिंस उसने जैसे जैसे और कॉन्ट्रैक्ट किया पूरा का पूरा ब्लड पास हो गया इनटू द वेंट्रिकल्स। और सिंस एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन अभी हो रहा है, उस कॉन्ट्रैक्शन के टाइम पे वो पूरा ब्लड वापस से वेंट्रिकल्स में आ गया और जुप करके प्रोड्यूस होगा द फोर्थ हार्ट साउंड। तो फोर्थ हार्ट साउंड जो प्रोड्यूस हो रहा है दैट इज ड्यूरिंग द एट्रियल सिस्टोल, जहां पे देयर इज ऑल द ब्लड going into the ventricles and the pressure inside the atria is becoming zero. Now once atrial systole has been achieved, अब जाके last stage जो आएगा that is going to be atrial diastole. डायस्टोल मतलब एट्रिया रिलैक्सेशन शुरू करेगा। नाउ जब ये एट्रिया का रिलैक्सेशन हो रहा है, द एट्रियल रिलैक्सेशन इज ऑकरिंग, इस एट्रियल डायस्टोल के टाइम पे कुछ मोमेंट के लिए वेंट्रिकल सिस्टोल का चालू रहेगा, और वेंट्रिकल जब इस सिस्टोल में रहता है हम लोग को पता है ये वाल्व्स क्लोज हो जाएंगे। सो नाउ व्हाट इज गोइंग टू हैपन इज बिकॉज ऑफ एट्रियल रिलैक्सेशन द ब्लड एंटर्स इनटू एट्रिया and that blood is entering from the veins, जो सुपीरियर वेना कावा, इंफीरियर वेना कावा, कोरोनरी साइनस एंड पल्मोनरी वेन से वो ब्लड आना शुरू हो जाएगा। सो दैट इज द फाइनल इवेंट, दैट इज द एट्रियल डायस्टोल या एट्रियल रिलैक्सेशन इज टेकिंग प्लेस। तो हम लोगों ने पूरे कार्डियक साइकिल में पहले वेंट्रिकुलर सिस्टोल जिसमें आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, पीरियड ऑफ इजेक्शन डिस्कस किया, देन डिस्कस किया वेंट्रिकुलर डायस्टोल जिसमें आया आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन, रैपिड इनफ्लो एंड डायस्टेसिस, एंड फाइनली एट्रियल सिस्टोल जिसमें फोर्थ हार्ट साउंड आया एंड एट्रियल डायस्टोल प्रोड्यूस हुआ। तो ये जो हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उसमें मेजर तो रोल वाल्व्स का ही है, but third and fourth is because of the flow of the blood from the atria into the ventricles that is producing the third and fourth heart sounds. So this we have discussed in detail about cardiac cycle. Stay tuned for my further videos. That's all from Dipainism.